तो गाइस आपने सोचा ही होगा कि वेदर या मौसम चेंज होने के बाद गले में खांसी या खराश होने लगती है। किसी के तो बुखार भी आ जाता है वेदर चेंज होने से। ऐसा क्या होता है कि वेदर या मौसम चेंज होने के बाद गले में खराश आनी शुरू हो जाती है? तो अभी आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं बैक्टीरिया वो गले के अंदर होते हैं, पर वो कम मात्रा में होते हैं। जब मौसम चेंज होता है एकदम से इसकी मात्रा बढ़ जाती है। बैक्टीरिया के संख्या अचानक से बढ़ने से गले में खराश या खांसी के लक्षण देखने के लिए मिल जाते हैं। तो गैस ऐसे फैक्ट जानने के लिए ये चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा।